अगर आप खुद से एक डोरबेल अच्छा सा लगाना चाहते हैं वो भी वायरलेस, तो ये देखिए ये यूनिक कंपनी का U400 डोरबेल है, जो कि हम इसके अंदर में 38 यूनिक साउंड भी मिलता है। और ये हमने परचेज़ किया था फ्लिपकार्ट से ऑनलाइन हमने, और इसका जो बिल्ड क्वालिटी है और इसकी साउंड क्वालिटी बिल्कुल भी परफेक्ट है। इसे इंस्टॉल करने के लिए ये देखिए डोरबेल को हमें किसी भी 5 एम्पीयर के सॉकेट पे लगाना है, और इस तरीके से इसके अंदर में 2 बटन मिलता है। एक तो म्यूज़िक चेंज करके हम सेट कर सकते हैं, दूसरा वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हैं, और ये बाहर साइड का प्रेस बटन है। तो इसे हमें इंस्टॉल करने के लिए इस तरीके से हमें खोल लेना है। खोलने के बाद इसके बैक साइड पे हमें 2 स्क्रू भी साथ में मिलता है। उसको अगर स्क्रू नहीं लगाना है तो डबल साइड का टेप लगा लेंगे इस तरीके से देखने के बाद, और इसको हम इस तरीके से प्रेस कर लेंगे। बस इतना सा वायरिंग करने की ज़रूरत नहीं है, और 5 एम्पीयर के सॉकेट पे इस तरीके से डालना है, और जो भी म्यूज़िक हम सेट करके इसे ऑन करके सेट कर देंगे, बस ये वर्किंग करने लगेगा।